મોરબી ઝૂલતા પુલ ની દુર્ઘટનાને લગભગ 3-3.5 મહિના જેવો સમય વીતી ગયો છે. ગોજારી દુર્ઘટના થી આખું ગુજરાત વાકેફ છે. હાલમાં કાયદામાં જેને ગુનેગાર ગણવામાં આવ્યા છે એવા 9 આરોપીને એના જામીન નામદાર કોર્ટે નામંજૂર કર્યા છે. મોરબી ઝૂલતા પુલની દુર્ઘટનાના બીજા દિવસથી એક એવા વ્યક્તિ જે સમાજસેવા સાથે સંકળાયેલા છે, જેમાં પોતાના પરિવારના કોઈ પણ વ્યક્તિને કોઈ ઈજા નહોતી પહોંચી અથવા કોઈ પણ પોતાનો ઓળખીતો વ્યક્તિ એ દુર્ઘટનાનો ભોગ ન બન્યો હતો, છતાં પણ અમદાવાદથી બીજા દિવસે મોરબી ખાતે અને ત્યારબાદ લગભગ સૌરાષ્ટ્ર પ્રાંતના જુદા જુદા વિસ્તારોમાં અંગત રીતે જે લોકો મૃત્યુ પામેલા એમના પરિવારજનોને મળી સાંત્વના આપી, એ સિવાય એક પક્ષકાર તરીકે સમાજમાં પોતે એ લોકોને કેવી રીતે મદદરૂપ થઈ શકે એ બાબતે દરેક વ્યક્તિને મળી અને મુખ્યમંત્રીશ્રીને એમના પરિવારજનો જે ગુમાવ્યા છે એ બાબતનું લેખિતમાં એક પત્ર દરેક પરિવાર પાસેથી લખાવી અને મુખ્યમંત્રીશ્રીના કાર્યાલય ખાતે જેમણે એ બધા પત્રો જમા કરાવ્યા છે એવા આજે એક એવી શખ્સિયત વિશાલભાઈ વાજા, જેમણે ફોજમાં લગભગ 19 વર્ષ સુધી ભારતીય સૈનિક તરીકે પોતાની સેવા આપી છે. અત્યારે હાલ એમનો એવો વિચાર છે કે દેશની સરહદ પર મારું જે કામ હતું એ મારી પૂરી નિષ્ઠાથી મેં પૂરું કર્યું છે અને કદાચ હવે દેશની અંદર મારી સેવાની જરૂર છે. એટલા માટે જ આવી કોઈ પણ દુર્ઘટના હોય, આની અગાઉ પણ ગુજરાત સરકાર દ્વારા શહીદોને રાશિ ચૂકવવામાં આવતી હતી, એ 1 કરોડ રૂપિયા કરી આપે એવી માંગણી સાથે એઓ ધરણા પર હતા. ત્યારબાદ ગુજરાત સરકારે ટૂંક જ સમયમાં આ બાબતની જાહેરાત કરેલ છે, એના માટે વિશાલભાઈને આ બાબતનો શ્રેય જાય છે અને એમને હું અભિનંદન પાઠવું છું. આજે વાત કરવાની છે મોરબી ઝૂલતા પુલની દુર્ઘટનામાં માર્યા ગયેલા અકસ્માતનો ભોગ બનેલા લોકો માટે. જ્યારે 9 આરોપીઓના કોર્ટે જામીન નામંજૂર કર્યા છે, એ 9માંથી એક છે ને મોરબીના એક ઇન્ડસ્ટ્રીયાલિસ્ટ છે, જયસુખભાઈ પટેલ, ઓરેવા કંપનીના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર છે. થોડા સમય અગાઉ એમના સમર્થનમાં સોશિયલ મીડિયામાં એક બધી પોસ્ટ વાયરલ થઈ હતી અને એમની સામે એ પોસ્ટને કાઉન્ટર કરવા માટે વિશાલભાઈ વાજાએ પણ એક પોસ્ટ વાયરલ કરી હતી કે હું મૃતક પરિવારના વ્યક્તિઓ સાથે છું. તો આજે આ વ્યક્તિ વિશેષ સાથેની મુલાકાત છે વિશાલભાઈ જોડે અને હવે આગળ મોરબી પુલ દુર્ઘટનામાં વિશાલભાઈ શું કરવા માંગે છે એ બાબતે આપણે એમની સાથે થોડી ચર્ચા કરીશું. હા વિશાલભાઈ, સબસે પહેલે તો જય હિન્દ. ઓર આપકી ન્યૂઝ ચેનલ રેવન્યુશન કા ભી મેં શુક્રિયા અદા કરતા હું કે આપ ઇન સબ ચીજો કો ગંભીરતાપૂર્વક લેકે જનતા કે સમક્ષ એ સારી બાતે રખતે હો. અબ જો બાત હૈ મોરબી દુર્ઘટના કી, તો કઈ લોગો કે દિમાગ મેં એ સવાલ ભી આતા હૈ કે ભાઈ ઇસ બંદે કા તો કોઈ સજ્જન ગુમાયા નહીં હૈ, ઇસકા તો કોઈ ગયા નહીં હૈ. તો મેરે દિમાગ મેં સડનલી જબ યે હાદસા હુઆ તો એક ખ્યાલ યે આયા કે હમે ભી કુછ ઇનકી સાઇડ સે હમે જહાં ઇનકો જરૂરત હૈ હમે મદદ કરની ચાહીએ, ક્યુંકી ફૌજ કી ટ્રેનિંગ યે એસી રહી હૈ કે ફૌજ કે અંદર અન્યાય ગલત ચીજો કો હમ એક્સેપ્ટ નહીં કરતે. ફિર મેરે કો સડનલી યે ભી ચીજ આઈ દિમાગ મેં કે જબ હમારા એક ગુજરાત કા નહીં પૂરે દેશ કા કોઈ ભી જવાન શહીદ હોતા હૈ તો પૂરા ગુજરાત જો હૈ ઉસકો શમશાન યાત્રા મેં અંતિમ યાત્રા મેં વિદા કરને કે લિયે ભારી માત્રા મેં ઉમટ પડતા હૈ. મતલબ એક તો હોતા હૈ લોગો કો ભીડ ઇકઠ્ઠી કરની પડતી હૈ કોઈ ભી કાર્યક્રમ હોતા હૈ તો, લેકિન જબ બાત આતી હૈ શહીદ જવાન કી તો ઉસ ટાઈમ પે પૂરા ગુજરાત સાથ મેં હોતા હૈ. તો મુજે એસા કહીં ના કહીં લગા કે યે ચીજ મેં જો હૈ જ્યાદાતર સ્લમ એરિયા કે મતલબ લોગ હમ બોલ સકતે યા જો નોર્મલ પરિવાર સે મધ્યમ વર્ગ સે ગરીબ પરિવાર કે લોગો કો ઇસમે જ્યાદાતર નુકસાન હુઆ, ઉનકે સ્વજનો કો ગુમાયા ઓર એસે સબસે બડા નુકસાન તો ગુજરાત કો ભી હુઆ હૈ ઓર દેશ કો ભી હુઆ હૈ. 2 મહિને સે લેકર 23, 24, 25 મતલબ યંગ જનરેશન પૂરા ઉસકે અંદર ખતમ હુઆ હૈ. તો કહીં ના કહીં મોરબી કા નહીં પૂરે ભારત દેશ કા ભવિષ્ય ઉસકે સાથ મેં ચલ બસા હૈ. તો
मुझे सडनली ये चीज़ लगी कि भाई अगर एक सैनिक के लिए पूरे गुजरात के लोग आते हैं तो पूरे गुजरात जो है मेरा परिवार है। मैं रिटायर्ड हुआ हूँ लेकिन बिल्कुल ही वो पेंशन वाली लाइफ नहीं जीना चाहता हूँ कि न्यूज़पेपर उठाए और बोले कि भाई हाँ ये तो होता रहता है, होता है ये वो करके ना, वो भीड़ का हिस्सा बन के मैं ज़िंदगी जीना नहीं चाहता हूँ। इसलिए मैंने तय किया कि मैं दूसरे दिन ही मैंने यहाँ से जो है अपनी एसटी बस में यात्रा शुरू की और एसटी बस के अंदर ही मैंने लोगों को जो है जागरूकता फैलाने के लिए एक मुहिम शुरू कर दी कि भाई जो घटना घटी है आज इसमें हो सकता है आपके किसी के परिवार हो या ना हो मुझे नहीं पता है, लेकिन अगर हम इन चीज़ों पे बारीकी से ध्यान नहीं देंगे, मैं किसी सरकार के अगेंस्ट नहीं हूँ, मैं किसी संस्था के अगेंस्ट नहीं हूँ, मेरा एक ही मोटिव है कि सिस्टम में ये जो चीज़ आज हुई है इसकी जिम्मेदारी हम सबकी है कि कल ऐसी चीज़ ना हो और जो लोग करप्शन के चलते चंद पैसों के खातिर ऐसी चीज़ों को पनपने देते हैं, ऐसी घटनाओं के लिए मेरे कई दोस्त वगैरह है जो रोड कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लेते हैं तो मैं जब बात करता हूँ तो बोलते हैं यार इतनी जगहों पे पेमेंट देना पड़ता है, इतने टेबलों पे भ्रष्टाचार देना पड़ता है कि एक छोटे से छोटा पटे वाले से लेकर बड़े से बड़ा अधिकारी जो है उनको सबको संभाल के रखना पड़ता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे रिश्वत लेते हैं, मतलब सिस्टम कहीं ना कहीं कैलॉप्स है जिसकी वजह से आज जो है ब्रिज कैलॉप्स हुआ। अगर सिस्टम के अंदर ईमानदार लोग होते और उनको समझाते कि नहीं सर ये नहीं हो सकता है, इसमें अगर सपोज़ कभी 50 से 100 आदमी ज़्यादा आ गए उस टाइम पे बड़ी दुर्घटना हो सकती है, ये सारी चीज़ें हमें फ़ौज में जब ट्रेनिंग के टाइम पे हमें सिखाया जाता है तो वो तो इतना बड़ा इंडस्ट्रियल है, हेरिटेज ब्रिज है, 150 साल पुराना है, उनको तो बड़ी बारीकी से ध्यान देना चाहिए। लोकल फैब्रिकेटर को दे दिया कॉन्ट्रैक्ट और मेरे को ध्यान में आया कि कॉन्ट्रैक्ट भी ओरेवा कंपनी ने ही अपने नाम पर लिया था, ठीक है। तो इतनी लालच पैसे की अच्छी नहीं है, उतना पैसा कमाओ कि जितने आपके पेट में जगह है। हम इसके लिए है आपकी बात को मैं बीच में रोक के इतना पूछना चाहूँगा, ये इतनी बड़ी ओरेवा कंपनी है, बहुत बड़ा नाम है उसका, और एक एक ब्रिज का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसके 2 करोड़ 5 करोड़ या 10 करोड़ रुपए जैसी राशि के लिए, धनराशि के लिए वो अपनी रेपुटेशन के साथ इतना बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कैसे कर सकते हैं? मतलब उनका इंटेंशन ये नहीं होना चाहिए, मेरा पर्सनल ऐसा मानना है। दूसरा, पालिका के जो अधिकारी है जिन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया उसके बाद उनकी जिम्मेदारी होती है कि उसका वो जो कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो जाए उसके बाद उसको एक सर्टिफिकेशन देना होता है उसको सुपरवाइज करके, तो कहीं ना कहीं उनकी भी गलती है ऐसा मैं मानता हूँ, क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, उनके पास पैसे से ज़्यादा उनका नाम है ओरेवा कंपनी का, तो मैं नहीं मानता कि वो अपने रेपुटेशन के साथ इस तरह का किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ होने देते। बाकी दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बताई कि पालिका के अफसरों की भी कहीं गलती है, पर आप क्या सोचते हैं इसके बारे में? पहली बात तो ओरेवा कंपनी बड़ी कंपनी है, हम भी मानते हैं, जानते हैं, सबको पता है। दूसरी बात, कोई आदमी किसी चीज़ को जानबूझ के नहीं करना चाहता। तीसरी बात, ये घटना जो घटी है इसमें आपने कॉरपोरेशन का भी नाम दिया, सब मैंने जो मेरा जो मेन चीज़ जो फोकस था आपने अगर समझे हो तो करप्शन, ये घटना करप्शन की वजह से पली है। कहीं ना कहीं आप मुझे बताओ, अगर मैं किसी जगह मैं मेरी फ़ौज में काम करता हूँ, ड्यूटी करता हूँ, और मेरे को पता है कि ये बॉर्डर की LOC एरिया में यहाँ से टेररिस्ट का जो है आना जाना, मतलब यहाँ से इन हो सकता है, तो अगर मेरी वहाँ पे ड्यूटी तैनात है, मेरे कमांडर ने जो इंस्ट्रक्शन दिए हैं मैं उसको अगर प्रॉपर फॉलो ना करूँ और वो चंद पैसों के लिए उस टेररिस्ट से मैं अगर कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँ या इधर का टेररिस्ट को वहाँ भेज के कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँ, तो कहीं ना कहीं बात तो पैसों की आई, बात तो ज़मीर बेचने की आई। उन्होंने जो है कॉन्फिडेंस के साथ में अभी तक उन्होंने काम किया होगा तो नाम इतना बड़ा हुआ कि ओरेवा कंपनी जो है इतनी बड़ी कंपनी बनी। लेकिन इंसान के अंदर जब ओवर कॉन्फिडेंस की गति आ जाती है, जब वो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है कि मैं जो करूँ वो सही है, तब जो है वो कहीं ना कहीं गलती कर बैठता है। वो गलती इस ब्रिज के अंदर दिखाई दी गई और इस कांड में अगर 135 लोग की जान गई है तो भैया 135 देश का भविष्य था। हो सकता है उसके अंदर से कोई जयसुख पटेल जैसा इंडस्ट्रियल बनता, हो सकता है कोई
चीफ जस्टिस जैसा न्यायपालिका का जज बनता, हो सकता है मेरे जैसा कोई फौजी बनता, हो सकता है हसमुख पटेल जैसे ईमानदार आईपीएस ऑफिसर बनते, तो कुछ भी बन सकता है, हो सकता है आपके जैसा कोई ईमानदार चैनल का जर्नलिस्ट बनता, मालिक बनता। इस देश के लिए हर इंसान का, जो आदमी वोट देता है और टैक्स पे करता है, तो हम टैक्स किस लिए देते हैं? हमने सिस्टम को बिठाया वहाँ पे कि आप ध्यान रखो और कुछ गलत होता है तो उनको तुरंत रोको, है ना। अभी कुछ दिन पहले टेररिस्ट अटैक की एक चिट्ठी आई थी, तो मैं डिबेट में गया था, तो जैसे वो अलर्ट हो गए तो ब्रिज के टाइम पे सिस्टम, कॉरपोरेशन, जयसुख पटेल, ओरेवा कंपनी और मैनेजमेंट अलर्ट क्यों नहीं हुए? मेरा सीधा सवाल है। आपका कहना है कि ये भ्रष्टाचार की बदौलत है? भ्रष्टाचार 110%, पैसे खाने के चक्कर में, और इतने पैसे भी मत, मेरे को समझ में नहीं आता है कि लोग ये भ्रष्टाचार को, भाई मेरे पेट में 660 ग्राम से ज़्यादा खाना नहीं खाया जाता है। उसके बाद में आज के ज़माने के साथ चलना है तो एक मोबाइल की ज़रूरत है, घर में बच्चों के लिए टीवी की ज़रूरत है, बीवी के लिए लाली लिपस्टिक और थोड़ी बहुत साड़ियों की ज़रूरत है, घूमने फिरने के लिए समाज की कॉम्पिटिशन है तो एक गाड़ी की ज़रूरत है। तो इससे ज़्यादा पैसे कमा के आपके घर के आंगन में 50 गाड़ी खड़ी करनी, गाड़ी का नंबर VVIP लेना, तो आवश्यकता क्या है? कहाँ लेके जाओगे? शमशान में तो ये सब चीज़ों की जगह नहीं है, आपकी एक बॉडी को ही ले जाने देता है। वहाँ ये नहीं बोलता है कि भाई विजय माल्या का वो फ्लैट और वो मकान और वो गाड़ी और वो घोड़ा वो सब विजय माल्या का है, वो साथ में शमशान में ले चलो ना, फिर उसके दूसरे वारसदार खड़े हो जाते हैं। तो भाई साहब ये किसके लिए करते हो और क्यों ऐसा होता है? मैं सभी को कहता हूँ, आप बताओ, पहले आपकी जो है ATM कार्ड के ऊपर कोई चार्ज नहीं था, आप पासबुक छपवाने जाओ कोई चार्ज नहीं था, आप बैंक के अंदर कोई भी काम करो कोई चार्ज नहीं था, बैंक एकदम ईमानदारी से आपका पैसा संभाल के रखती थी। आज ऐसी क्या स्थिति आ गई, टेक्नोलॉजी हो गई, सब कुछ हो गया, तो आप प्रिंट कराओ तो 40 रुपया, ATM से 20,000 से ज़्यादा निकालो तो 75 रुपया। तो ये सब चीज़ें दर्शाती है कि ये जितने भी जो साले भगोड़े हुए हैं इस देश के गद्दार, उन भगोड़े का बोझा जो है आम जनता भुगत रही है। तो भ्रष्टाचार तो हुआ ना, करे वो भरे हम। तो विशाल भाई, कुल मिलाकर के ये मोरबी दुर्घटना है वो उसकी वजह है भ्रष्टाचार, जैसे आपने बताया। हमारे साथ रह के हमें जानकारी देने के लिए शुक्रिया। विशाल भाई बाजा, मनोज खत्री मीडिया रेवोल्यूशन माध्यम थी, टीम मीडिया रेवोल्यूशन साथ है।